हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं ज साउंड्स करवाने वाली हूँ। ओके, नाउ स्टार्ट टू लेसन। रिकग्नाइज, ट्रेस एंड कलर। ओके, जग, जीप। ओके, जग, जीप। नाउ स्टार्ट ट्रेसिंग। मेक अ स्टैंडिंग लाइन. Small turn, small turn and stop. Okay, it's very easy. Standing line and small turn. Okay, standing line then turn. आप बच्चों को पहले फिंगर से भी वर्क करवा सकते हैं ताकि बच्चों को पेंसिल से वर्किंग करने में इजी हो जाए। बच्चों को थोड़ी सी ट्रेसिंग करवा दिया करें ताकि बच्चे इजीली बना लें। ओके, डॉट। अब कॉपी वर्क स्टार्ट करवाती हूँ। ओके, नाउ स्टार्ट कॉपी वर्क। लेटर जे साउंड जा। ओके, लोअर केस लेटर हैं ये, तो 2 डॉट की हेल्प से ये ज बनाएंगे हम। स्टैंडिंग लाइन लेंगे, देन स्मॉल थोड़ा सा टर्न करेंगे एंड डॉट। मेक ज। स्टैंडिंग लाइन, स्टैंडिंग लाइन, देन टर्न एंड डॉट। मेक ज। बच्चे पहले शुरू में ऐसे ही बनाएंगे अगर, तो अब बच्चों की बस प्रैक्टिस करवाती रहें। स्टैंडिंग लाइन, कर्व लाइन की प्रैक्टिस करवाएं बच्चों को, और मेरी वीडियो दिखाएं ट्रेस द पैटर्न। तो बच्चों को टर्निंग के लिए कर्व लाइन की बहुत ज़रूरत है। कर्व लाइन, स्टैंडिंग लाइन की प्रैक्टिस बहुत करवाएं बच्चों को ताकि बच्चों की फॉर्मेशन अच्छी हो। स्टैंडिंग लाइन, देन टर्न, मेक ज। ओके, स्टैंडिंग लाइन, 2 डॉट की हेल्प से ज बन रहा है। स्मॉल टर्न, देन डॉट। स्टैंडिंग लाइन, स्मॉल टर्न, जा। ओके, आप लोगों को मेरी वीडियोस अच्छी लगें तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और मेरी मोर वीडियोस भी आने वाली हैं। स्टैंडिंग लाइन बच्चों को प्रैक्टिस करवाते रहें, फॉर्मेशन बच्चों की बहुत अच्छी हो जाएगी फिर। ओके, बाय।